नमस्कार दोस्तों, करें हिंदी में आपका स्वागत है। आज हम आपको एक ऐसा अननोन फैक्ट बताने वाले हैं जिसको सुन के आप शॉक्ड हो जाएंगे। एक फ़ेदर की कीमत ज़्यादा से ज़्यादा कितना आपने सुना होगा? 5, 10, 15, 20, मगर इनमें से कुछ नहीं। इस फ़ेदर की कीमत है 10,000 USD, यूनाइटेड स्टेट डॉलर। जी हाँ, 10,000 यूनाइटेड स्टेट डॉलर, जो कि आप अगर रुपये में चेंज करोगे तो इसकी कीमत लगभग हो जाती है 7,70,000 रुपये। जी हाँ, सब ये उस चिड़िया का फ़ेदर है जिसका नाम है हिया बर्ड, जो कि न्यूजीलैंड में पाई जाती थी, वहाँ के नॉर्थ आइलैंड में। और ये 1907 में ये एक्सटिंक्ट हो गई थी, विलुप्त हो गई। के बाद इसका ऑक्शन हुआ था इसके फ़ेदर का, जो कि मे बी लास्ट फ़ेदर होगा। और इसके एक वेलिंगटन की फैमिली ने ख़रीदा था जिसकी आइडेंटिफिकेशन क्लियर नहीं है। ये लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए।